गाइस, आज मेरी मम्मा यहाँ पर लिंगरों को साफ कर रहे हैं। और देख, हमने जंगल से कई सारे लिंगर उठा के लाए हैं और मेरी मम्मा इन्हें साफ करके बॉईल करके सुखाएंगे। उसके बाद मसाला डाल के अचार बनाएंगे। और देखो लिंगर, मेरी मम्मा, हम आए हैं नानी के घर अपने। और गाइस, यहाँ पर लिंगर पकड़ के लाए हैं जंगल से। बहुत अच्छे लिंगर है, देखो। तो गाइस, ओके बाय, टाटा। हम मिलेंगे अगले ब्लॉग में। ओके, टाटा बाय।